بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم دو روایتیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں پہلی روایت میں یہ ہے کہ دین خیر خواہی کا نام ایک دوسرے کے ساتھ بھی گھر والوں کے ساتھ بھی ماں باپ کے ساتھ بھی بیوی بچوں کے ساتھ بھی بہن بھائیوں کے ساتھ بھی پڑوسیوں کے ساتھ بھی اور حد سے بڑھ کر اپنے ساتھ خیر خواہی کیا ہے گناہوں سے بچنا اپنے ساتھ خیر خواہی کیا ہے جہنم میں دھکیلنے سے بچنا اپنے ساتھ خیر خواہی کیا ہے فائزین قانتین صالحین عابدین زاہدین میں شامل ہونا اپنے ساتھ خیر خواہی ہے دوسری حدیث شریف پڑھی ایک صحابی نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ ٹو دی پوائنٹ بات بتائیں مختصر بات کریں ایسا کام کروں بس کامیاب ہو جاؤں جنت مل جائے جہنم سے بچ جاؤں فرمایا یہ کہہ دے آمنت باللہ ثم مستقم کہہ دے میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر قائم رہے ساری زندگی جمع رہے ساری زندگی استقامت اختیار کر ساری زندگی دین پر قائم رہے سب کچھ اس میں آ گیا اس نے مختصر بات مانگی تو آپ نے بھی مختصر نصیحت فرما دی تو بھائیو دوستو زندگی مختصر ہے اس میں ہمیں ایمان کو بچانے کے لیے اپنے اندر ویل پاور پیدا کرنی وہ پاور کیسے پیدا ہوگی روحانیت کیسے آئے گی اس کے لیے کچھ کام کرنا پڑے گا بیٹھے بٹھائے ہمیں کام نہیں ہوں گے ہم بیٹھے بٹھائے کہیں کہ شیخ الحدیث بن جائیں اور شیخ الحدیث اور علماء اور بڑے حضرات کے فائدے ثمرے نتائج ان کے برابر ان کے لیول کی سہولتیں لے لیں یہ بھول ہے انہوں نے بھی پہلے محنتیں مجاہدے ریاضتیں عبادتیں اور مشقتیں اٹھائی ہیں آج اگر وہ اس سٹیج پر آئے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ بیٹھے بیٹھے نوازتا ہے تو جیلسی کیسی ہے جیلسی کیوں ہے اپنی شکل دیکھو ذرا جا کے جی پہلے ان پروسیس اور ان پروگراموں سے گزر کے آؤ پھر کچھ سوچنا کی سہولتیں مل جائیں پہلے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں پہلے دوزانوں بیٹھنا پڑتا ہے پہلے سیکھنا پڑتا ہے اور بعد میں بھی عالم بن کر بھی استاد کے سامنے اس طرح بیٹھنا پڑتا ہے جی میرا مطلب ہے کہ استاد ہی ہوتا ہے نا تو اس لیے کہ بڑے کے سامنے بڑے نہیں بن سکتے بڑے کے سامنے چھوٹا ہی بن کے رہنا پڑتا ہے تو ویل پاور پیدا کرنے کے لیے کچھ بتاؤں آپ کو ایک چیز یہ ہے کہ گناہوں سے جدا ہو جائیں پاور آ جائے گی دوسری چیز یہ ہے نماز وضو شریعت کے مطابق کر لیں پاور آ جائے گی تیسری چیز یہ ہے روزہ رکھا کریں پاور آ جائے گی خصوصاً پیر اور جمعرات کا 13, 14, 15 چاند کی تاریخوں کا پاور آ جائے گی روزے کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے لا مثل لہ ولا نظیر لہ اس کی کوئی مثال نہیں جو بندہ روزے رکھتا ہے اور اس کی عادت ڈالتا ہے وہ تھوڑے ہی دنوں بعد محسوس کرے گا کہ میں کچھ ہلکا پھلکا ہو گیا ہوں اور میں اچھا سمجھ رہا ہوں اور بہتر محسوس کر رہا ہوں اپنے آپ پاور آ جائے گی ہماری پاور کسی چارجر سے نہیں آنی پاور بینک سے نہیں آنی یہ ہماری جو پاور ہے یہ روحانیت والی ایمان والی چاہیے جی یہ عمل والی چاہیے اخلاص والی چاہیے یہ پاور تب آتی ہے جب بندہ سلوک صحیح کرتا ہے یہ پاور تب آتی ہے جب بندہ غصے کو تھوک دیتا ہے
ये पावर तब आती है जब बंदा बदला लेने का इरादा छोड़ देता है। ये पावर तब आती है जब बंदा माफ करना सीखता है। ये पावर तब आती है जब बंदा एक दूसरे के साथ नरम लहजा इख्तियार करता है। कुरान करीम के सेंटर में एक लफ्ज आता है जिसको मोटा करके लिखा जाता है, वो क्या है? वल्यतलत्तफ। पूरे कुरान करीम के सेंटर में एक लफ्ज आता है वल्यतलत्तफ। और चाहिए कि मुसलमान नरमी करे, नरमी किया करे। सारे कुरान पाक का खुलासा सेंटर में बताया गया। अरे कुरान करीम से बढ़कर तो कोई लहजा नहीं, कोई बात नहीं। हमारे लहजे में कोई ताकत नहीं, हमारे गुस्से में कोई ताकत नहीं, हमारे कुर्सियों और ओहदों में कोई ताकत नहीं। वल्यतलत्तफ से बढ़कर कुछ नहीं। याद रखिए, वल्यतलत्तफ नरमी, ये पावर आ जाती है। इंसान में पावर चाहिए। आज हम जो डूबते जा रहे हैं मुसलमान, तनज्जुली का शिकार हो रहे हैं मुसलमान, और बाज तुलबा एहसास कमतरी का शिकार हो रहे हैं। वजह क्या है? विल पावर नहीं, दरमियान में रूहानियत नहीं, और हमें कोई एहसास नहीं, हमें अपने ईमान की हलावत का कोई फिक्र नहीं कि ईमान की मिठास भी हासिल करनी, अपनी इबादात में शौक रखना है। जो रात को उठ के तहज्जुद पढ़ता है, पावर आ जाती है। जो रात को उठ के अल्लाह ताला से मांगता है, पावर आ जाती है। और जो नमाज बाजमात की पैरवी करता है, इहतमाम करता है, पावर आ जाती है। और जो तिलावत कुरान करीम की आदत डालता है, पावर आ जाती है। और जो इखलास से कोई नेक अमल करता है, पावर आ जाती है। जो दूसरों के साथ खिदमत का सलूक करता है, पावर आ जाती है। और जो इंसान अपने आप को छोटा, दूसरों को बड़ा, अपने को घटिया, दूसरों को आला समझता है, पावर आ जाती है। ये वो पावर है जो ऑटोमेटिक है। ये वो पावर है जो रब ताला की खुसूसी मेहरबानी, उनके खुसूसी फजल से आती है, और रब से रिश्ता जोड़ने से आती। रिश्ते से याद आया, इंसान से जो गलती होती है, हवादारी, इंसान से जो गलती होती है वो गलती एक वरका है। हेलो, वो गलती एक वरका है। और रिश्ता एक किताब है। एक गलती की वजह से किताब को जाया नहीं करना चाहिए, रिश्ते नहीं खत्म कर देने चाहिए, ताल्लुकात नहीं तोड़ देने चाहिए। पावर इससे खत्म होती है। आई हुई मिली हुई पावर, आमाल सालेहा की पावर। तालिबा तलबा जो पूरा हफ्ता पढ़ते हैं, छुट्टी का दिन गलत गुजार के आ जाते हैं, पावर खत्म। छुट्टी और बेअमली, ये पावर स्विच ऑफ करने वाली बात, पावर स्विच ऑफ करने वाली बात। हाँ, छुट्टी में अमली कोताही ना हो, पावर बढ़ाने वाली बात। बहुत कम खुश नसीब तालिब इलम ऐसे होते हैं जो अपनी पावर बढ़ाते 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 छुट्टी का दिन आ भी जाए तो पावर ऑफ नहीं होने देते। और उससे ज्यादा खुश नसीब होते हैं जो सारा हफ्ता जी छुट्टियों के दिनों के बगैर, पढ़ाई के दिनों में पावर फुल होते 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 छुट्टियों के जमाने के अंदर भी आमाल सालेहा, घरेलू खिदमत, अच्छा सलूक, अच्छे रवैये रखकर अपनी पावर को सिर्फ बहाल ही नहीं बढ़ाकर आए हुए होते हैं। चेहरों से नूरानियत बढ़ जाती। पावर ये कहीं नजर नहीं आती। इस पावर का जो मीटर है वो चेहरा है। इस चेहरे से नुमाया टपकती है जी। जो ये चेहरे का मतलब ये नहीं कि चिट्टा होना जरूरी है, हबशी भी होगा तब भी उसको पावर मिल जाएगी। उसके चेहरे पर नूर नजर आएगा, जितना मर्जी काला हो उसके चेहरे पर फिर भी नूर आएगा। अमल करके देख लीजिए जी। हाँ, क्या बांग्लादेशियों में नूर नहीं होता? होता है। याद रखिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने काले गोरे में कोई फजीलत नहीं रखी। ये नहीं कि गोरा आला है तो काला घटिया। नहीं, अल्लाह ताला ने पूरी जमीन के अहम हिस्सों से मुट्ठी भर के आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। जो काला पैदा हुआ वो उसी जर्रे से निकल आया होगा, और जो चिट्टा है वो जी दूसरी वाली मिट्टी से निकला होगा। ये अल्लाह पाक का निजाम है, हदीस शरीफ में आता है। ये तो हमारे इख्तियार में नहीं, काला होना, गोरा होना, चिट्टा पाला, ये हमारी चमड़ी का मसला हमारा नहीं है। ये अल्लाह ताला इन चीजों को नहीं देखते। अल्लाह ताला देखते हैं बीच में क्या है, बीच में क्या रखा है। इखलास है नहीं, पावर है नहीं। बगैर पावर के लाइट नहीं जलती,
बगैर पावर के ईमान नहीं चलता, बगैर पावर के कब्र रोशन नहीं होती, बगैर पावर के सवाल जवाब रिश्तों से नहीं हो सकेंगे, बगैर पावर के इंसान दूसरों पर रोब नहीं डाल सकता। याद रखिए जी, रोब एक दीनी रोब होता है। आपको पता है तलबा जब कोई अकेला मेरे पास आता है तो बेचारा कांप रहा होता है, क्या होगा क्या नहीं होगा। जब क्लास बैठी होती है तो हंस रहे होते हैं सारे। ये मसला है ना, जब अकेला आता है तो डर रहा होता है, उस वक्त पावर इधर की ज्यादा होती है, और जब वो क्लास बैठी होती है तो वो ज्यादा होते हैं, उनकी पावर ज्यादा होती है। तो इसलिए बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें बेतकल्लुफी दी। अक्का अलैहिस्सलाम भी हर एक से मिल लिया करते थे, कोई ऐसी बात नहीं थी जी। लेकिन किसी को हकीर नहीं समझना, किसी को बुरा नहीं समझना। अगर नहीं मिल सकते मसरूफियत की वजह से कोई बात नहीं, लेकिन किसी को घटिया नहीं समझने की इजाजत। अगले को भी तो चाहिए, मिलना है तो वक्त लेके मिले, चलते राह में मिलना बहुत मुश्किल होता है। खैर बहरहाल, किसी का दिल नहीं दुखाना, अपने विल पावर की कोशिश करनी। आज का मैसेज, विल पावर बनाना, ईमानियात रूहानियात को अपनाना और गुनाहों से बचना, रूहानियत को उजागर करना, अपनी जिंदगी के हर पहलू, दिन हो या रात, घर हो या बाहर, मुसाफिर हो या मुकीम, हैं तंदुरुस्त हो या बीमार, अपनों के साथ हो या गैरों के साथ, कहीं पर भी हो, पढ़ रहे हो या छुट्टी में हो, और कब्र में हो या ऊपर हो जी, आखिर के किसी हिस्से में हो या दुनिया के किसी हिस्से में, हमें ईमान की पावर, रूहानियत की पावर, अल्लाह ताला से मुलाकात और नूरानियत और बेनूर होने से बचना, जुल्मतों से बचना, गुनाहों से बचना, अपनी पढ़ाई, अपने आमाल, इसकी पावर को ऑफ होने से बचाना, छुट्टी के दिन भी गुनाह करके भी, हर तरह से बचाना, हर तरह से गुनाह करके भी हमने अपनी पावर को जाया नहीं करना। हाँ, ऑफ नहीं करना, रोशन रखना है, पावर बनाए, किसी एहसास कमतरी का शिकार ना हो। तो लवा बहुत ज्यादा दीन कमाने वाले हैं, नीयत अच्छी से अच्छी रखे, एहसास कमतरी छोड़ दे, और ये ना सोचे कहाँ से खाएंगे कहाँ से पिएंगे। रब ताला उलमा को आवाम से ज्यादा खिलाता पिलाता है, अमीरों से भी ज्यादा खिलाता पिलाता है। जितना अमीर उतना ही शुगर का मरीज, जितना अमीर उतने दूसरे मरज, और टेस्ट करके चीजें खाते हैं, और मौलाना हजरा खापे खा खा के माशाल्लाह वैसे ही पसीने झूट रहे होते हैं। औखा ना, तो भाई मौलवी कभी आपने आज तक कोई खबर सुनी कोई मौलवी भूख से मर गया? कोई एक मौलवी पूरी कायनात में भूख से मर गया हो कोई खबर आई कभी आज तक? इतना बड़ा सोशल मीडिया है, अरे सर्च करके देख लो, कहीं मौलवी भूख से नहीं मरेगा, दूसरे मरते हुए नजर आएंगे। अगर मौलवी कोई ऊपर से छलांग लगा रहा है, क्यों जी, खर्चा नहीं होता, कोई कहां से छलांग लगा रहा है, कोई खुदकुशी कर रहा है, कोई खुद को मार रहा है, कोई किदा कर रहा है, ये मौलवी नहीं, ये दूसरे कर रहे हैं। इसी मौलाना बन जाओ, इल्म हासिल कर लो, पावर जी, किसी ऐसा से कम तरीके शिकार ना हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे का साथ इतना देते हैं, इतना देते हैं, इतना देते हैं कि जिसने दीन की खातिर कुर्बानी की, वक्त लगाया, इल्म हासिल किया, अमल कर रहा है, रोशनी कर रहा है, और खुद भी रोशनी, दूसरों के लिए भी रोशनी बन रहा है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया को कहते हैं चल उसके पीछे, और खुद ब खुद चलकर दुनिया आती है और जलील होकर आती है। याद रखिए, इसलिए दुनिया कोई काबिले वो नहीं है, मतलब अजमतों वाली नहीं है, ये घटिया है। इसे लेने के लिए हमें क्या परवाह करनी चाहिए? हमें तो अल्लाह ताला की खुशी और उनका जी कुर्ब और उनका स्वभाव देना चाहिए। तो भाई ये दोस्तों, जिंदगी बहुत मुख्तसर है, लंबी बात नहीं करना चाहता। बात यह है कि अंदर हमें अंदरूनी अपनी काविशें मजबूत करनी चाहिए, और रूहानियत को अपनाना चाहिए, दुआ मांगते हुए आंसू बहाने चाहिए, और तन्हाई में जिक्र करना चाहिए, कभी तो रब से बातें ऐसे तरीके से करनी चाहिए कि पता चले कि हमारा रब हमारे साथ कितना सलूक और प्यार कर रहा है। वो तो बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, लेकिन देखते हैं हम कितना ताल्लुक रखते हैं। जो गुनाह हो जाए तौबा इस्तिगफार में देर नहीं करते। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको दीन सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आखिर दुआ।